हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैं आज लेकर आई हूँ सर्दी जुकाम तो चल रहा है, सर्दी का मौसम चल रहा है तो खांसी जुकाम चलना तो आम बात हो गई है। तो इसके लिए मैं छोटा सा इंग्रेडिएंट्स लेकर आई हूँ। इसके लिए आपको चाहिए लौंग, जो आसानी से आपके किचन में मिल जाएंगी। तो मैंने 5-6 कलियाँ लौंग की ले ली हैं और मैं इसे तवे पे डालकर इन्हें भून लेती हूँ। देखिए, मैंने ये भून लेती हूँ ताकि ये आसानी से पिस सकें, इसलिए मैंने भून लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने यहाँ इनको भून लिया और ये बेलने की मदद से हम इसको पीस लेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पीस के चूरन बना लिया है इसका। तो आपको चाहिए इसके बाद शहद आप क्वांटिटी में डालें और देखिए हमारे ये बनके तैयार हो गया। इससे आपकी खांसी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। और ये इसके बाद आपको खाने के बाद पानी नहीं पीना है और ये रात के समय करें तो काफ़ी